नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल सक्सेस पॉइंट पर। जी हां दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत आपको एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, इस वक्त की बहुत ही बड़ी खबर लेकर आया हूं मैं आपके लिए एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट 2022 के रिगार्डिंग। जी हां दोस्तों, इसका रिजल्ट वो बहुत दिनों से पेंडिंग चल रहा है। लाखों छात्रों द्वारा इसका लंबा इंतजार किया जा रहा है और किस कारणवश इसके रिजल्ट में इतनी देरी हो रही है, इस वक्त के बारे में आपको इसकी वीडियो के अंतर्गत पूरी जानकारी मिल जाएगी। तथा दोस्तों, जो सितंबर माह में इसका रिजल्ट क्यों नहीं जारी हो पाया है और अब किन सोर्सेज के आधार पर ये पता चल रहा है कि इसका रिजल्ट है वो मिड अक्टूबर तक जारी होने की पूरी संभावना बन रही है। और आपको ये भी इस वीडियो के अंतर्गत पता चल जाएगा कि जो मिड अक्टूबर में फिक्स क्या डेट है जिसके अंतर्गत इसका रिजल्ट डेट को लेकर कोई ना कोई ऑफिशियल नोटिस आउट हो जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत आपको इन्हीं की बातों को लेकर पूरी जानकारी मिल जाएगी, रिजल्ट डेट के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना, कहीं भी स्किप मत करना और हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें अपन एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के 2022 की रिगार्डिंग, तो दोस्तों इसका रिजल्ट वो लगातार पेंडिंग चल रहा है और इसमें भले बताया गया था कि सितंबर माह में इसका रिजल्ट जारी होने की पूरी संभावना बन रही थी, लेकिन दोस्तों इसमें किसी कारणवश से देरी हो गई थी। अब इसमें अगर रिसोर्सेज की बात करें तो जो एनटीपीसी का बोर्ड है वो एनटीपीसी बोर्ड द्वारा इसका जो एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट है वो उसमें एग्ज़ाम डेट और रिजल्ट डेट के बीच में लगभग 2 महीने से 2.5 महीने का गैप रहता है। तो रिसोर्सेज के आधार पर ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इसका रिजल्ट है वो मिड अक्टूबर तक जारी होने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों, ये पूरी संभावना बन रही है कि मिड अक्टूबर से पहले कभी भी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई ना कोई ऑफिशियल नोटिस आउट हो ही जाएगा। तो दोस्तों, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर लगातार नज़र बनाए रखना। अगर आप नहीं रख पाते तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जैसे ही एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, तुरंत हमारे चैनल के माध्यम से आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। थैंक यू।